हेलो पेरेंट्स, डियर पेरेंट्स, यदि आपके बच्चे को खांसी हो रखी है, बच्चे की खांसी नहीं जा रही है, तो ये आप होम रेमेडीज़ ज़रूर अप्लाई करके देखिएगा। बहुत ज़्यादा आराम मिल जाएगा आपके बच्चे को डे 1 में ही। देखिए करना क्या है, आपको गार्लिक ऑयल लेना है और गार्लिक ऑयल को आप 1 चम्मच हनी में मिला लीजिए और उसको मिलाकर आप अपने बच्चे को सुबह शाम दे सकती हैं। उससे आपके बच्चे को खांसी में आराम मिल जाएगा। यदि आपका बच्चा 1 ईयर से छोटा है तब आपको हनी नहीं देना। 1 ईयर प्लस के बच्चे को ये आराम से आप दे सकती हैं। बच्चे की जो खांसी है उसमें तुरंत आराम मिलेगा। ये आप अपने बच्चे को ज़रूर देकर देखिएगा। थैंक यू।